और दीगर अमराज ऐसे हैं कुछ आज के दौर में जिनको मेडिकल साइंस लाइलाज कर देती है मैं लाइलाज अल्फाज को या उन अमराज को मैं इस तरह डिफ़ाइन कर सकता हूं कि वो अमराज जिनमें मेडिकल साइंस और डॉक्टर जो हैं वो आजिज़ आज हैं वो लोग कि उनका इलाज क्या है देखिए मुसलमान होने की हैसियत से हमारा ईमान और यकीन है कि अल्लाह इज़्ज़त की जात ने पूरे क़ुरान को हमारे लिए रुश्तो हिदायत बनाया और हमारी रूहानी और बातनी बीमारियों के लिए मम्ब शिफा बनाया सबसे पहले तो एक ये कामिल ईमान होना चाहिए अब दूसरी चीज़ ये है नफसियाती तौर पर हम इंसान होने की हैसियत से हमारा इसबाब पर नज़र होती है जो चीज़ हमें आसानी से मैसर हो हम उसकी इतनी क़दर और वैल्यू नहीं रखते हमारे अस्बा पे कदर होगी उसकी मिसाल मेरे वाली साहब यूँ फरमाया करते हैं कि अगर एक डॉक्टर के पास आप जाते हैं और वो डॉक्टर आपसे फीस लेता है फाइव हंड्रेड और आपको, आ, मेडिसन आपको मेडिसन जो है वो डायग्नोस आपकी बीमारी के मुताबिक जो है वो आपको मेडिसिन जो है रेकमेंड कर देते हैं और उसी तरह एक और डॉक्टर है वो आपसे फीस लेते हैं फाइव थाउजेंड और वो भी वही मेडिसिन लिख कर दे देते हैं दोनों सेम लिखते हैं तो आपके नजदीक वो जो फाइव थाउजेंड वाला डॉक्टर होगा ना आपका उस, उसका जो इंपैक्ट होगा ना आप कहेंगे जी वाह जी वाह बहुत बड़ा डॉक्टर है आखिर पांच हजार रुपया फीस देकर बैठे और वही काम अगर पांच सौ वाला डॉक्टर करेगा तो वो जो पांच सौ वाला है आपकी नजर में वो कम हैसियत रखते हैं एक दूसरी मिसाल मैं आपको दू हमारे शादी ब्याहों में मौलवी साहब निकाह पढ़ाने के लिए आते हैं या जनाजों पे मौलवी साहब जनाजा पढ़ाने के लिए आते हैं किसी भी इवेंट पे अगर अव्वल तो हम आ, दीन से दूर हैं सॉरी टू से और ये उम्मत मुस्लिमा पे जो जवाल के इसबाब उनमें से एक है कि हम दीन से दूर हैं तो क्या करेंगे जी मौली साहब जब निकाह पढ़ाने के बाद पूछेगा आप पूछेंगे जी मौली साहब फीस या हदिया या जो भी है फर्ज करें मौली साहब ने पांच हजार मांग लिया दस हजार मांग लिया तो हम क्या कहेंगे कि मौली साहब इतना ज्यादा आपने ऐसा कौन सा काम कर दिया ऑन द अदर हैंड डीजे आएगा सारी रात नाच गाना करेगा तो डीजे को हम कम अज कम लाख दो लाख तीन लाख रुपए में हम डीजे को बुक करेंगे वो हराम की तरफ जाता हुआ जो हमारा पैसा है वो हमें नहीं छुपेगा खैर मैं अपने टॉपिक की तरफ आता हूं वो बीमारी जिस पे डॉक्टर आजिज आ चुके हों कामिल ईमान और यकीन के साथ के शिफा देने वाला अल्लाह है अल्लाह इज़्ज़त का फरमान यानी कि कुरान पाक बरहक है अकीदा तो है ईमान की बात कर रहा हूं कामिल ईमान हो कि मैं ये जो अमल करने लगा हूं या करने लगी हूं ना मुझे कामिल ईमान और यकीन है कि अल्लाह पाक ने मुझे शिफा देनी है बसीरत अवल आखिर सात सात मरतबा दरूद इब्राहिमी पढ़ लें पानी ले लें पानी लेने के बाद द्रूद इब्राहिमी सात सात मरतबा पढ़ लें और पढ़ने के बाद नजम इसको आपने तीन सौ तेरह मरतबा पढ़कर फिर सेवन टाइम आपने द्रूद इब्राहिमी पढ़कर उस पानी में दम कर देना पानी पे दम करने के बाद उस पानी को आपने इस्तेमाल करना है पीना है इवन कि अगर वो ज़ख़म है तो उसको अगर वॉश करना है साफ़ करना है तो उस चीज़ में भी थोड़ा सा पानी ऐड ऑन आप कर सकते हैं कि उस ज़ख़म को साफ कर लें या उस बीमारी में आप वो पानी पी लें या उस पानी को जब आप गसल कर लेते हैं तो किसी शॉवर में डाल के अपने जिसम के ऊपर उससे शॉवर ले सकते हैं ये आप मामूल बना ले कामिल ईमान और यकीन के साथ के शिफा मेरे रब ने देनी है अल्लाह शाफी है अल्लाह काफी है तो उसके बाद जब ये कामिल ईमान शर्त है इस अमल के लिए इस वजीफे के लिए इस वजीफे की इजाजत भी है आपको करने की आप करें अल्लाह रबुल इज़्ज़त की जात वो बीमारियां जिसमें मेडिकल साइंस आजिज आ चुकी है अल्लाह रबुल्जत की आपको शिफा है कामला आजलाए يا وجيهاتي والكرم وحليف العلم والحكم